हजरात इल्तमास है कि एक मरतबा सूरह हम और तीन मरतबा सूरह इखलास की तलावत फरमाकर मरहूम मुस्तफ़ा हुसैन रिजवी साहब इब्ने मुजफ्फर हुसैन रिजवी साहब की रूह को एहसान से बात कर। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا بالقاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقط قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صلوات سورة زاريات کی ایک آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس احسان ثواب کی مجلس کے لیے جس آیت میں وجہ تخلیق انسانیت کے سلسلے میں خالق کائنات کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں نے نہیں پیدا کیا جنوں کو میں نے نہیں پیدا کیا انسانوں کو مگر اس لیے پیدا کیا کہ یہ سب ہماری عبادت کریں تو مقصد حیات اللہ کی عبادت ہے اللہ کی اطاعت ہے اللہ کی فرما برداری ہے اللہ کا کہنا ماننا ہے اللہ کے سامنے سر بسجود رہنا ہے اور شرافت بندگی کا تقاضا تو یہی ہے کہ جو بھی اس مالک کی طرف سے ہم تک پہنچ جائے اس کے مطابق عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو گزاریں اس لیے کہ ہماری زندگی کا مقصد یہ جو زمین کا فرش بچھایا گیا ہے یہ جو آسمان کا شامیانہ لگایا گیا ہے یہ جو چاند سورج اور ستاروں کے چراغ روشن کیے گئے ہیں اور یہ جو کائنات ہمارے لیے سجائی گئی ہے سنواری گئی ہے کہ دن کی مشقت کے بعد رات کی خنکی میں آرام کا بستر لگایا گیا ہواؤں کے قافلوں نے مجبور کیا گیا کہ وہ ہمارا استقبال کریں پہاڑوں کی سربلند چوٹیوں کو مجبور کیا گیا کہ وہ ہمارے قدموں کے نیچے آئیں اور دنیا کی تمام چیزیں جو ہمارے دیکھنے سمجھنے اور کھانے کے لیے پیدا کی گئیں اس کے پیچھے فقط یہ نہیں تھا کہ تمہیں پیدا کیا جا رہا ہے ایک مقررہ وقت دیا جا رہا ہے اس کے بعد میں تمہیں پلٹا دیا جائے گا بلکہ مسئلہ یہ ہے کہ مقصد حیات صرف دنیا کی رونقیں نہیں ہیں بلکہ ہدف حیات اللہ کی عبادت ہے اللہ کی بندگی ہے اللہ کی غلامی میں اپنے آپ کو بندے کو دینا ہے تو کمال اسی کے پاس ہے کامیاب وہی ہے کامرانی اسی کی قسمت میں ہے جو جتنی بھی اس کو عمر مل جائے وہ اپنی اس عمر کو اس مقصد کی طرف گامزن کرے رہے اور اس مقصد کی طرف لے جائے کہ جس مقصد کے لیے اس کے خالق نے اس کو بھیجا ہے اس کو پیدا کیا ہے اب یہ بڑا مسئلہ ہے اور بڑا وسیع موضوع ہے اور بڑی طویل گفتگو ہو سکتی ہے کہ مقصد حیات جو اللہ کی عبادت ہے وہ آخر ہے کیا دیکھیے ایک بات یاد رکھیے کہ عبادت کا مطلب ہے کہ نوکری اپنی ڈیوٹیز کو اپنی سروسز کو اپنے مالک کے حوالے کرنا اپنے باس کے حوالے کرنا اپنے خالق اور مالک کے حوالے کرنا اور ہماری بھی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہماری جتنی بھی ڈیوٹیز ہیں
हमारी जितनी भी ज़िंदगी के लम्हात हैं वो सब अपने मालिक के नाम हो जाएं। मैं अक्सर एक बात कहता हूँ, मुख्तलिफ अंदाज़ में आपने इस मौजू के ऊपर उलमाए कराम और ज़ाकरीन को सुना होगा, मैं एक बात अक्सर कहता भी हूँ और सोचता भी हूँ और अक्सर इस बात को शेयर भी करता हूँ कि मुसीबत हमारे सामने ये है कि मकसद हयात अल्लाह की इबादत तो बताया गया है और इस इबादत के मकसद के सिलसिले में एक आबिद बनने के लिए हमारे सामने जो सबसे कठिन मरहला बल्कि कट थ्रोट कंपटीशन है वो ये कि हज़ारों लाखों करोड़ों अरबों खरबों आबिद मौजूद हैं जो अल्लाह की रज़ा में अपनी ज़िंदगी गुजारते रहे और उस मंजिल पर पहुंच गए कि जब उन्हें मौत नसीब हो गई वो इस दुनिया से गुज़र गए और जो मकसद हयात जो हुसूल था उसको उन्होंने हासिल कर लिया, उस मकसद में वो कामयाब हो गए कि जहाँ लाखों करोड़ों अरबों खरबों बंदगान खुदा हों वहाँ अपनी सर्विसेज को उस माबूद के हवाले पेश करना, उस बॉस के हवाले पेश करना, उस मालिक के हवाले पेश करना जिसके पास ऑलरेडी न जाने कितने बंदगान खुदा हों, जितने कितने ड्यूटीज़ देने वाले हों, न जाने कितने सर्विसेज देने वाले हों, न जाने कितने नौकर चाकर हों, वहाँ पर अपनी ड्यूटीज़ को इस तरह पेश किया जाए कि उन लाखों करोड़ों अरबों खरबों में मालिक ये कह दे कि हाँ ये मेरा बंदा है, ये मेरा काम करने वाला नौकर है या ये मेरी बंदगी के असल मकसद को जानता है। जहाँ अरबों हों, जहाँ करोड़ों हों, जहाँ खरबों हों, वहाँ अपने आप को एक बंदे की हैसियत से माबूद के हुजूर में पेश करना, यह है कमाल बंदगी। एक सलवात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, यह है कमाल बंदगी कि जहाँ बंदा अपनी बंदगी को इस औज पे ले जाए, इस मंजिल तक ले जाए, इस मेराज तक ले जाए कि जहाँ पर खुद मशीयत पुकारे कि हाँ ये मेरा बंदा है। वरना यूँ तो बंदगान खुदा बहुत से आपको नज़र आ रहे हैं, हज़ारों लाखों करोड़ों अरबों गुजरे हुए लोग, आने वाले लोग, न जाने कितने और बंदगान खुदा होंगे। तो वहाँ पर बंदगी को ले जाने के लिए इस कमाल के साथ, इन औसाफ़ और कमालात के साथ, इस तरह खुलूस नीयत के साथ, इस तरह खुजू और खुशू के साथ अपनी ड्यूटीज़ को अपने माबूद के हवाले किया जाए कि खुदा खुद पुकार उठे कि हाँ ये मेरा बंदा है। अब ये चूँकि मैंने कहा कि इस मौजू के ऊपर आप मुसलसल सुन चुके हैं, मैं इसी की तरफ तवज्जुहात को मफजूल कराना चाहता हूँ। उसका सबब यह है कि अक्सर लोग एक सवाल करते हुए नज़र आते हैं कि साहब आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के पास ये कमालात कैसे हैं, ये मुजज़ात कैसे हैं, ये मिरेकल कैसे हैं, ये उनमें कैसे उनसे पासिबल हो पाया, ये कैसे उनसे मुमकिन हो पाया, ठोकर मारी और मुर्दा ज़िंदा हो गया और कहा कि नमाज पढ़ा दूं तो मालूम हुआ कि जो ज़िंदा था वह मुर्दा हो चुका है, नादे अली की आवाज़ के ऊपर लम्हों में मदीने से निकल कर खैबर के मैदान में पहुंच गए और न जाने कितने वाक़ियात हैं, अगर दीवार को इशारा किया तो करीब आ गई, फिर वापस इशारा किया तो फिर अपनी जगह पर चली गई, कालीन के शेर को की तस्वीर को मुखातिब करके फ़कत इतना कह दिया कि तुम मुजस्म हो, एक दुश्मन को फाड़ के खा जा, तो एकदम से वो तस्वीर मुजस्म हुई, एक शेर नज़र आया, उसके बाद में उस शेर ने उस आने वाले जालिम को खा लिया, उस दुश्मन खुदा को खा लिया। तो अक्सर ये लोग सवाल करते हैं, ये हाथों को बुलंद किया और एकदम से बादल आ गए और बारिश होने लगी और इमाम अली इब्ने मुर्सा रज़ा अलैहिस्सलाम जो जो कहते जा रहे हैं वो होता जा रहा है, ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे मुमकिन है। तो मैं अपने बुज़ुर्गों से माजद के साथ अपने बच्चों और जवानों से को मुखातिब करके एक बात कह रहा हूँ कि सबसे पहले अगर इनके मुजज़ात समझना है, इनके कमालात को समझना है, इनके मिरेकल्स को समझना है और इनके मर्तबे को समझना है तो सबसे पहले आप बंदगी के बे से वाकफियत हासिल कर लिए। याद रखिए जब अब्दियत की आयन से इंसान वाकिफ़ हो जाएगा तब उसकी समझ में आएगा कि जब हम आयन को देख रहे हैं और उसके इतने कमालात हैं तो जो पूरा आबिद होगा उसकी अल्लाह की बारगाह में क्या रुतबा होगा, क्या बुजुर्गी होगी। इसलिए कि हज़ारों आप ये तो नमाज रोज़ा नमाज हो, रोज़ा हो, हज हो, ज़कात हो, हुम्स हो, भाई ये इबादत नहीं में शुमार किए जाते हैं, ये तो मंजिल इबादत तक ले जाने वाली चीज़ें हैं, आमाल हैं कि जिनके ज़रिए इंसान उस तरफ रागिब होता है कि जहाँ से वो रास्ता शुरू होता है कि जिसे एक आबिद का रास्ता कहा जाता है। यहाँ पर देखिए एक अलग मौजू है लेकिन मैं एक जुमला करते हुए बात को आगे मुकम्मल करूँ कि हम मुसलमानों की बदकस्मती यही है इस वक्त
कि हम मुसलमान नमाज और रोज़ और हज और खुम्स और ज़कात जो वाजिबात नज़र आ रहे हैं इनको अंजाम देने के बाद, इनको अदा करने के बाद और इस फ़र्ज़ को निभा देने के बाद हम बड़े फ़ख्र से ये कहते हुए नज़र आते हैं और ख़ुद सोचते हुए नज़र आते हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि हमने नमाज फ़ज्र अदा कर ली, अल्लाह का शुक्र है हमने ज़ोहरैन की नमाज़ अदा कर ली, अल्लाह का शुक्र है हमने मगरबैन की नमाज़ अदा कर ली, अल्लाह का शुक्र है कि रमज़ान में हमने पूरे रोज़े रख लिए, अल्लाह का शुक्र है कि हम हाजी हो गए, अब हम अल्लाह के बंदे हैं। तो एक बात याद रखिएगा कि नमाज इबादत का नाम नहीं है, रोज़ा इबादत का नाम नहीं है, हज इबादत का नाम नहीं है, ज़कात व खुम्स इबादत का नाम नहीं है। ये वो आमाल हैं कि जो मंजिल इबादत तक ले जाने वाले हैं। नमाज के ज़रिए नमाज के ज़रिए इंसान आबिद नहीं हो रहा है, रोज़े के ज़रिए इंसान आबिद नहीं हो रहा है, हाँ मंजिल अब्दियत की तरफ उसके कदम बढ़ते हुए चले जा रहे हैं, जितनी ज़्यादा उसके वाजिबात अदा होते चले जाएंगे वो हुसूल मकसद बंदगी की तरफ जो गामजन था और जो जिस हुसूल के लिए निकला था और उसके उस करीब तर होता चला जाएगा, उस मंजिल के करीब तर होता, वरना ये इबादत नहीं है। अगर ये इबादत होते तो वो बड़ा मशहूर वाक़िया जनाब मूसा का मौजूद है कि जब जनाब मूसा कोहे तूर पर तशरीफ़ ले गए और तशरीफ़ ले जाने के बाद अपने माबूद से मुखातिब हुए एक कलीम की ऐसे ऐसे और अल्लाह ने सवाल किया कि मूसा तुम आ गए, कहाँ का ये जानते हो कि तुम्हारा मकसद क्या है, तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, का माबूद मैं जानता हूँ मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरी इबादत है, तेरी इताअत है, तेरी फरमाबरदारी है, मैं तेरा आबिद हूँ। तो जब ये जैसे ही ये सवाल किया, जवाब दिया इस सवाल का कि मैं तेरा आबिद हूँ, मैं मकसद हयात जानता हूँ, तो न जाने क्या गुफ्तगू अब्दो माबूद के दरमियान होने वाली थी, लेकिन अब मशीयत की तरफ से एक आवाज़ आई, मूसा वाकई तुम मेरे आबिद हो, कहाँ कचा ये बताओ कि मेरी इबादत कौन कौन सी करते हो। तो जनाब मूसा ने फरमाना शुरू कर दिया कि मैं नमाज़ पढ़ता हूँ तेरी इबादत है। आवाज़ कुदरत आई, जवाब कुदरत आया कि मूसा वो इबादत कहाँ से हो गई, वो तो फ़र्ज़ है जो तुम पर आए थे, अगर तुम नमाज ना पढ़ते तो गुनाहगार होते, का माबूद मैं रोज़ा रखता हूँ, का वो भी तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ कर दिया गया था जिस तरह गुज़श्ता कौमों पर फ़र्ज़ किया गया था, अगर रोज़ा न रखते तो तुम गुनाहगार होते, माबूद मैं तेरी राह में चलता हूँ, माबूद मैं ये करता हूँ, मुझे नहीं मालूम मूसा जैसा उलूल अज़्म पैगंबर, हम जैसे गुनाहगार जब न जाने अगर सवाल कर लिया जाए कि इबादतें कितनी हैं तो अच्छे खासे नाम हम गिनवा सकते हैं हम जैसे गुनाहगार लोग, तो मूसा जैसा उलूल अज़्म पैगंबर जो 1,24,000 पैगंबरों में टॉप 5 में जिसका शुमार हो, जिसको अल्लाह ने ये रुतबा अता किया हो कि कलीम बनाया हो, साहिब किताब बनाया हो और उलूल अज़्म पैगंबर बनाया हो, वो वही उलूल अज़्म पैगंबर, वही कलीम, वही अल्लाह के करीब खड़ा होकर जब अपनी इबादतों को एक मासूम गिनवा रहा होगा तो न जाने कितनी इबादतों के नाम उन्होंने गिनवाए होंगे कि मैं ये करता हूँ, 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 मैं ये करता हूँ। लेकिन हमने तारीख़ में फ़कत यही देखा कि जनाब सरकार अहदियत की तरफ से एक ही जवाब आता रहा कि मूसा वो तो तुम्हारे ऊपर फ़र्ज था, वो तो तुम्हारे ऊपर फ़र्ज था, वो तुम्हारे ऊपर फ़र्ज था, वो तुम्हारे ऊपर फ़र्ज था, अगर तुम ना करते तो गुनाहगार होते। तब रवायत कहती है कि जनाब मूसा ने जब ये सूरत हाल देखी तो घबरा के एक सवाल किया कि माबूद मैं जितनी इबादतें करता था मैंने गिनवा दी, अब तू ही बता दे कि तेरी इबादत किस तरह हो सकती है। तो जवाब कुदरत आया कि मूसा अगर मेरी इबादत करना है तो मेरी इबादत यह है कि मेरे बंदों से मोहब्बत करो। देखिए ये बात जहन में रखिएगा, जिस तरह के हालात हुए और आज मुसलमान पूरी दुनिया में एक मतून हो रहा है और जिधर से गुज़रता है लोग शकुक व शुबहात के साथ उसको देखने लगते हैं और उससे बचते हैं, एक अजीब तस्वीर नज़र आ रही है मुसलमानों की जिस पे हम खुल के नबी के पर फायज़ नबी के मानने वाले हैं, तो हमारे मुतालिक ये रवैया और ये नज़रिया शायद इस सबब से तो नहीं है कि हम जो मकसद इबादत तक ले जाने वाले ज़राए थे उनको हमने इबादत समझ लिया, इसलिए कि आवाज़ कुदरत आ रही है कि मूसा अगर मेरी इबादत करना है तो मेरे बंदों से मोहब्बत करो। तो मालूम हुआ कि जब बंदों से मोहब्बत करने का हुक्म दिया जा रहा है तो सिले रहमी की कितनी ताकीद होगी, अगर बंदों से मोहब्बत करने का हुक्म दिया जा रहा है तो इताअत वालदैन का कितना ज़ोर होगा, अगर बंदों से मोहब्बत का जिक्र किया जा रहा है तो अफराद ख़ानदान से मोहब्बत का कितना जिक्र ज़ोर दिया गया होगा,
अगर बंदों से मोहब्बत का जिक्र किया जा रहा है तो अपने करीब रहने वालों से मोहब्बत के ऊपर कितना जोर दिया गया होगा, ये सामने सामने की बात है। रब्बन नगफिरली वले वालिदैया वलिल मोमिनीन यौम यकूमुल हिसाब, अरे हमारे रब मुझे बख्श दे, मेरे माँ बाप को बख्श दे और मोमिनीन को बख्श दे। तो इस्लाम बेवकूफ़ों का मज़हब नहीं है, इस्लाम अहमकों का मज़हब नहीं है। इस्लाम कौवा कान ले गया तो भागते चले जा रहे हैं कौओं के गोल के पीछे, मज़हब उसका नाम नहीं है। इस्लाम अक़्ल व ख़िरद रखने वालों का मज़हब है। भाई आपने रब्बन नगफिरली वले वालिदैया वलिल मोमिनीन यौम यकूमुल हिसाब अगर कहा है तो उसका बेस क्या है, उसकी बुनियाद क्या है, उसका सबब क्या है? क्यों जनाब इब्राहिम ने दुआ मांगी और अल्लाह ने इतनी पसंद कर ली कि उसे कुरान में जगह दे दी? अगर रब्बन अगफिरली कह दिया तो अपनी मगफिरत के लिए अगर आप तालिब हुए तो ठीक है, लेकिन कभी ये भी तो सोचिए कि माँ बाप की मगफिरत के लिए आपने क्यों कहा, ये भी तो सोचिए कि आपने मोमिनीन की मगफिरत के लिए क्यों गुजारिश पेश की माबूद के हुजूर में, क्यों अर्जी लगाई? तो मालूम हुआ कि अगर सवाल हो जाए कि मुझे माफ़ कर दे, जाओ तुम्हें माफ़ कर दिया, तुम्हें अपनी ज़ात से मोहब्बत है, अपने नफ्स से मोहब्बत है, लेकिन जैसे ही सवाल किया कि वले वाले दैया ए अल्लाह मेरे माँ बाप को भी बख्श दे, तो एक सवाल तो हो सकता है कि भैया तुम अपने माँ बाप के चक्कर में क्यों पड़े हुए, क्या रब्त है, क्या रिश्ता है तुम्हारा कि तुम अपने माँ बाप के हक में दुआ करवाना चाह रहे हो, मगफरत करवाना चाह रहे हो? तो हमारे पास एक ही तो जवाब होगा कि माबूद जिस तरह मैं अपनी ज़ात की तकलीफ़ मुझे बर्दाश्त नहीं है, उसी तरह मैं भी ये भी गवारा नहीं करता हूँ कि मेरी माँ बाप को कोई अजियत हो, मेरे माँ बाप कोई तकलीफ़ हो। माबूद मैशर के हंगाम में अगर मुझे बख्श दिया हो तो मेरे माँ बाप को भी बख्श दे, इसलिए कि मैं अगर जन्नत चला गया और खुदा ना खास्ता माँ बाप को तूने नहीं बख्शा तो मुझे उनकी अजियत नहीं देखी जाएगी। वलिल मोमिनीन, मोमिनीन के लिए तुम क्यों मगफरत कर रहे हो? का माबूद जिस तरह मुझे अपनी ज़ात से मोहब्बत है, जिस तरह माँ बाप से मोहब्बत है, उसी तरह मोमिनीन से मोहब्बत है, उनसे क्या रिश्ता है? नहीं, वो मेरी जान है, वो मेरे भाई हैं, हम उनसे मोहब्बत करते हैं। तो अगर भैया मगफरत के लिए आप अल्लाह के हुजूर में तलबगार हैं, तो जब नमाज़ पढ़ के निकलिए तो जो पस मंज़र नमाज है, जो असल नमाज है, जो मंजिल बंदगी तक ले जाने के मकसद के लिए ये अमल कराया गया था, जब आप वापस पलट कर आएँ तो माँ अगर पुकारे तो उस आवाज़ के ऊपर लब्बैक कहिए, बाप अगर पुकारे तो उस आवाज़ के ऊपर लब्बैक कहिए, और मोमिनीन के दरमियान जाने के बाद इख्तलाफ का सबब ना बनिए, टांग खींचने का सबब ना बनिए, लेग पुलिंग करते हुए नज़र ना आइए, दूसरों की हज व गीबत और बुराई करते हुए नज़र ना आइए, इसलिए कि ये दोगलापन होगा। इस्लाम ने दोगले को नापसंद किया है कि एक तरफ तो आप उधर कह रहे हैं कि वहाँ वो खुश रहें, और जब तक कि वो जी रहे हैं उनको अजियत दे रहे हैं, जब तक वो जी रहे हैं उनको परेशान कर रहे हैं। तो अजीज़ाने गिरामी, कहने का मकसद ये है कि जब तक के मकसद हयात को आप समझ नहीं पाएंगे, रुमूज़ हयात क्या है, असरार हयात क्या है, और जो आसार इबादत क्या है, रुमूज़ इबादत क्या है, जब तक कि इसको हम नहीं समझ पाएंगे उस वक्त तक कि हम उस मंजिल तक नहीं पहुंच सकते कि जिसे आबिद कहा जा सकता है। इसलिए कि मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने तुम्हें इसलिए पैदा किया है कि तुम हमारी इबादत करो। तो यहाँ पर मैं एक बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, वो ये कि आबिद की किस मंजिल से अब्दियत का आगाज़ होता है, एक आबिद कहाँ से पहचाना जाता है कि वो आबिद है। तो मैं अक्सर सोचता हूँ, मैं गलत हूँ तो मेरी इसलाह फरमा दीजिएगा, जो हजरात मेरे बुज़ुर्ग सुन रहे हैं, वो ये कि आबिद उस मंजिल पर पहुँचने के बाद कहा जाता है कि जिस मंजिल पर पहुँचकर बंदे की हर नकल व हरकत के ऊपर मशीयत की निगाह हो, यानी हर नकल व हरकत के ऊपर मशीयत की निगाह हो। अगर वो कुछ गलत करे तो रब की तरफ से टोका जाए, रोका जाए, मना किया जाए, और अगर कुछ अच्छा करे तो वो अप्रिशिएट किया जाए, शाबाशी मिले, उसकी मदहसराई हो। मुझे कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं, तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेरी इतनी उम्र हो गई, आज तक मेरी नेकी के ऊपर किसी फरिश्ते ने आकर ना हमको अप्रिशिएट किया, ना शाबाशी दी, और ना किसी गलती के ऊपर किसी फरिश्ते ने आकर कान पकड़ा या डांटा हो। इसका मतलब यह है कि अभी हम मंजिल की तलाश में उस तक बढ़ रहे हैं कि जिसे आगाज़ अब्दियत कहा जाता है, लेकिन तारीख ने उन बंदों को भी देखा, अल्लाह सरिया रज़ा है, रगे जहाँ से करीब है, और वह हमारी नकल व हरकत क्या, हमारे नकल व हरकत क्या, इरादे नकल व हरकत के ऊपर को वो जानता है, क्या वो गाफिल है कि अगर हमसे कोई गलती होने वाली है क्या वो बेखबर है, हमसे कुछ अच्छा होने वाला है तो बेखबर है? नहीं, लेकिन तारीख ने ऐसे बंदों को देखा है कि अगर उन्होंने मिस्कीन और यतीम और असीर को अपनी ड्योढ़ी पर खाना दे दिया
तो बाकायदा मदह सराई करता हुआ एक सूरा नाजिल हुआ जिसे सूरा दहार कहा जाता है। अगर मोहताज को खाना खिला दिया तो तस्किरा हो गया, अगर हालत रुकू में अंगूठी खैरात कर दी तो आय विलायत का नुजूल हो गया, अगर थोड़ी सी भी कोई ऐसा अमल जो बारगाह माबूद में बंदगी की निशानी बनता हुआ नज़र आ रहा है अगर हुआ तो फौरन उसका जिक्र कुरान मजीद में किया गया। ये इस बात का सबूत है कि अल्लाह बंदगाने खुदा से गाफिल नहीं है, वो एक एक नकल व हरकत के ऊपर नज़र रखता है। जनाब मूसा जैसा नबी फ़कत ज़रा सा ख्याल करता है कि मैं भी आलिम हो गया, मुझे अल्लाह ने कलीम बनाया, तो फौरन एक आवाज़ आई कि मूसा अब तुम घर में ना रुको, जाओ खिज्र के पास, अपने योशा बिन नून को अपने साथ ले लो, खिज्र को ढूंढो, खिज्र को तलाश करो, ये निशानियाँ हैं, ये पॉइंट है, इस मंजिल पर पहुँचना है, यहाँ पर मेरा एक बंदा मिलेगा जिसका नाम खिज्र होगा। वही मूसा जिसने ज़रा सा ख्याल दिल में लाया था, जो ज़रा सा ख्याल आया था कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा आलिम इसलिए कि अल्लाह ने मुझे कलीम बनाया, वो जनाब खिज्र के पास भेजा जा रहा है। मैं सुनने वालों से एक सवाल करूँगा, कितनी बार थोड़ा सा इल्म हासिल होने के बाद हम अपने आप को आलिम समझने लगते हैं, अच्छी मजलिस पढ़ने के बाद हम अपने आप को ख़तीब समझने लगते हैं, अच्छा शेर कहने के बाद हम गुरू करने लगते हैं कि हम भी शायर हैं, दौलत आ जाती है तो मापे से बाहर हो जाते हैं। वहाँ जनाब मूसा सिर्फ तसव्वुर ख्याल आ गया कि मैं भी आलिम हूँ, फौरन जनाब बारी ताला की तरफ से अपने मूसा जैसे बंदे के पास जिसका नाम खिज्र था भेजा गया, जिसने पहली मुलाकात में जो ख्याल था कि मैं आलिम हूँ, पहली मुलाकात में इस बात का इशारा दे दिया कि तुम जो सोच रहे हो कि आलिम, तुम आलिम नहीं हो। उसका सबब यह है कि जब सलाम व कलाम हो चुका तो जनाब मूसा ने बड़ी हैरत से एक सवाल किया कि आप ही खिज्र अलैहिस्सलाम हैं, लेकिन तवज्जो दिएगा, क्या आप ही खिज्र अलैहिस्सलाम हैं? खिज्र ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, हाँ मैं ही खिज्र हूँ। क्या तुम ही मूसा हो? तुम मूसा हो? तो मालूम हुआ तुम मूसा हो और क्या आप ही खिज्र अलैहिस्सलाम हैं? वहाँ सवालिया निशान इस बात की अलामत बन रहा है कि मूसा अभी नहीं जानते हैं कि ये खिज्र हैं, और सुकून से जनाब खिज्र का कहना है कि अजनबी के लिए तुम मूसा हो, इस बात का सबूत है कि पहले ही मुलाकात में मूसा को बता दिया गया कि तुमसे बड़े और आलिम मौजूद हैं, और उसके बाद में जब कहा कि मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, कहा तुम साथ नहीं रह पाओगे इसलिए कि तुम्हारे चेहरे पर इल्म के वो आसार नहीं हैं कि जो अल्लाह ने मुझे इल्म दिया है उसके मुताबिक अगर मैं अमल करूँ तो तुम सब्र कर पाओ, इसलिए कि अमल के लिए, अमल के ऊपर सब्र उसी वक्त मुमकिन है कि जब इंसान के पास इल्म हो। मैं एक जुमला अक्सर कहता हूँ, फिर आपके सामने कह दूँ, लाखों सलाम कायनात इंसानियत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर कि जनाब खिज्र अलैहिस्सलाम ने कुल्लिया बयान कर दिया कि जितना आलिम होगा, आलिम वही होगा जो साबिर होगा। तो मालूम है सैयदुश्शुहदा जो करबला के मैदान में हैं वो आलिम भी हैं और साबिर भी हैं। अल-मुख्तसर कहा कि क्यों हमारे साथ रहना चाहते हो? कहा तुम सब्र नहीं कर पाओगे। कहा मुझे सब्र करने वालों में आप पाएंगे? कहा नहीं, मुझे यकीन है। लो, नाव पर सवार हुए, साहिल की दूसरी तरफ उतरे, नाव में छेद कर दिया, ये आपने क्या किया? कहा मैंने मना किया था कि तुम इस इल्लत से वाकिफ नहीं हो। कहा माफ़ कीजिएगा, फिर एक खूबसूरत लड़के के कत्ल कर दिया, लड़के का जैसे कत्ल किया तो घबरा के फिर जनाब मूसा ने सवाल किया, अरे इतने प्यारे बच्चे का? कहा देखा, मैं कह रहा था कि तुम आलिम ने। फिर टूटी हुई दीवार बदखुल कौम की, मालूम ये दीवार गिरी भी है, उसको जनाब मूसा ने खिज्र के साथ, जनाब खिज्र ने मूसा के साथ मिलकर उसको चुन दिया। कहा यह आपने क्या किया? इतनी बदखुल कौम है जो पानी पिलाने को तैयार नहीं थी, उनकी आपने इस तरह मदद की। कहा तुम कुछ नहीं जानते। यानी कहने का मकसद यह है कि मूसा जैसा पैगंबर चूँकि अब्दियत की मंजिल आला पर था तो अब इसके नकल व हरकत के ऊपर मशीयत की निगाह, सिर्फ सोच लिया कि मैं आलिम हूँ तो चाहता तो जिब्राइल के ज़रिए कहलवा देता कि तुम आलिम नहीं, नहीं बल्कि मूसा जैसे बंदे के पास मूसा को भेजा जो बार बार हर कदम पर कहता हुआ नज़र आ रहा है तुम आलिम नहीं हो, तुम आलिम नहीं हो, तुम आलिम नहीं हो। अब यहाँ पर मुझे एक जुमला और अर्ज़ करने दीजिए कि लाखों सलाम अज़मत मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर। खुदा की कसम मूसा के दिल में ख़याल आया कि मैं आलिम हूँ, और इधर आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का मर्तबा यह है कि हमेशा मिंबर पर जाते रहे, कहते रहे सलूनी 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 कबला अन तफ़क़दूनी, पूछो इससे पहले कि तुम मुझे खो दो। हमेशा जाकर दावा इल्म किया, ना उधर से रोके गए ना टोके गए।
ना रोकना ना टोकना इस बात की अलामत है कि जो फ़क्र कर रहे हैं वो बजा है, बेजा नहीं है। तो अजीज़ाने गिरामी, इस मंजिल का नाम है मंजिल अब्दियत, और यहीं से फिर धीरे धीरे इम्तहाना शुरू होते हैं, और इम्तहान की आखिरी मंजिल है राजियत मरविया। वो मंजिल है कि जहाँ पर बंदा एकदम माबू से मर्ज हो जाए, खल्त मल्त हो जाए, मिल जाए। और खुदा की कसम इसी का नाम मेराज है, इसी का नाम है बंदे का अपने माबूद से मुलाकात करना। शायद यही सबब है वो कि शब मेराज रसूलुल्लाह की मेराज करवा के और उसको बाकायदगी के साथ मशीयत की तरफ से हाईलाइट किया गया कि मेरा हबीब आया और बुराक भी भेजा गया और जिब्राइल भी भेजा गया। वरना मैं अक्सर सोचता हूँ कि मेराज को जिस तरह हाईलाइट किया गया उसकी ज़रूरत नहीं थी। उसका सबब यह है कि मेराज रसूल कोई हमारी आपकी मेराज नहीं थी। भाई हम अगर हमारी मेराज हो जाए, हम सिर्फ थोड़ी देर हवा में उड़कर किसी पाँच मंजिला बिल्डिंग पर चले जाएं तो ये जिक्र के लायक है, इसके ऊपर चर्चा हो सकता है, इसके ऊपर गुफ्तगू हो सकती है, इसके सिलसिले में बड़ी हैरत और इस्तेजाब के साथ सवालात हो सकते हैं। लेकिन नबी की मेराज का इतना जिक्र क्यों? अमां जिसका रोज़ाना का आना जाना हो अल्लाह की बारगाह में, उसकी मेराज का जिक्र क्या? सिर्फ मेराज का जिक्र इसलिए किया गया कि बताया जा सके कि अगर बंदा मकसद हयात को समझते हुए आगे मेरी राह में बढ़ता रहा तो उसकी हद ये है कि जहाँ पर फरिश्तों का सरदार भी ठिटक के रुक जाएगा और नबी से मुखातिब होकर कहेगा कि मैं कदम भी आगे बढ़ाऊँ तो मेरे पर जल जाएँ, मैं अब बराबरी नहीं कर सकता, आगे आपकी मंजिल है और आप हैं और आपका माबूद है। अब जनाब सरकार ख़त्मी मरतबा तनहा चले और जनाब जबराइल ने भी ऐलान कर दिया कि मोहम्मद की बराबरी का अंजाम आखिरकार पर का जलना हो जाता है। तो इस मंजिल आला पे जहां बंदा अपने माबूद से मर्ज हो जाए, खल्त मल्द हो जाए, ये है मेराज बंदगी, ये है औज बंदगी। इसे कहा जाता है बूम, इंसानों का बूम, कि उस मंजिल आला पे पहुंच गए हैं कि जहां पर जबराइल क्या कोई मखलूक है ही नहीं, वहाँ पर नबी करीम है। नबी करीम अब्दियत की हैसियत से, बंदे की हैसियत से अपने माबूद के इतने करीब आ गए कि अब वहाँ दो कमानों का फासला है, यह बीच में पर्दा है। बस अजीज़ा ने ग्रामी, अल्लाह मरहूम मुस्तफ़ा हुसैन साहब के दर्जात आली फरमाए और उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे। उनके साहबजादे माशाल्लाह हुसैनी चैनल चला रहे हैं और बड़ी मेहनत की है और तबलीग दीन की सिलसिले में बहुत मेहनत करते हुए नज़र आ रहे हैं। अल्लाह उनको भी इसका सिला मिलेगा और उनके वालदैन की ये नेकियाँ हैं कि जो आज बच्चा इस तरह दीन की तबलीग इशात में लगा हुआ है। अलमुख्तसर, मेराज एक तरफ नबी करीम की है, लेकिन अगर आप थोड़ी देर के लिए तवज्जो दें तो आखिरी बात अर्ज कर रहा हूँ कि एक मेराज और भी है कि जो बंदे ने करबला के एक मैदान में करके दिखा दी कि मेराज किसे कहा जाता है। बस आप कहेंगे ये क्या कह रहे हो, हाँ जिब्राइल के बग़ैर, बुराक के बग़ैर अगर कायनात इंसानियत में कोई नज़र आ रहा है मेराज की उस मंजिलों पर पहुंचता हुआ जहाँ अब्द माबूद के अलावा कोई तीसरा ना हो, उसका नाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम। हो सकता था कि ये बंदगाने खुदा मैशर के हंगाम में शिकवा कर देते कि यार या अल्लाह तूने मेराज के लिए हद मुकर्रर करने के लिए नबी करीम की मेराज को बयान तो कर दिया था कि बंदे की हद क्या है, लेकिन हमारे साथ तूने इंसाफ नहीं किया। जब अगर मोहम्मद को बुलाया, अगर नबी को बुलाया, अगर नबी आखिर को बुलाया तो जिब्राइल को भेज दिया, एक बुराक को भेज दिया, लेकिन हमसे तूने यही सवाल किया कि इबादतों के ज़रिए, खुलूस नीयत, खुलूस नीयत के ज़रिए, इंतहाई खुजू व खुशू के ज़रिए आमाल बजा लाओ ताकि तुम खुद ब खुद मेराज की मंजिलों पे आओ। हमको बुलाया बग़ैर सवारी के, हमको बुलाया बग़ैर कोई साथ चलने वाले के, और मोहम्मद को बुलाया तो सवारी भी भेजी और एक साथी को भी भेज दिया। तो शायद उसके लिए ज़रूरत इस बात की थी कि कोई ऐसा भी, ऐसी भी नज़ीर हो बंदगान खुदा में मेराज की, कि जहाँ पर बग़ैर सवारी के, बग़ैर जिब्राइल के कोई बंदा अपने माबूद के करीब पहुँच रहा हो। बस अजीज़ा ने ग्रामी, नाना के मुतालिक अगर कोई सवाल मैशर में होता तो नवासा उसका जवाब बनकर करबला के मैदान में पहले ही जवाब देता हुआ नज़र आया है कि जहाँ बग़ैर किसी वसीले के बंदा मेराज बंदगी पे पहुंच रहा है, इसलिए कि वो आखिरी वक्त जहाँ तारीख गवाह है, तारीख़ करबला गवाह है,
कि जब साथी मारे जा चुके हैं, दोस्त मारे जा चुके हैं, आयजा मारे जा चुके हैं, अली अकबर के सीने से बच्ची की अन्नी को निकाल चुके हैं, अब्बास का आलम और बाजू लेकर वापस आ चुके हैं, शशमाहा अपने बाप के हाथों पर मुनकलिब हो चुका है, लो यतीम भतीजे की पैमाल लाज भी उठा चुके हैं, अब हुसैन का कोई नहीं है। खुदा हाफिज़ कहते हुए मक्तल में आए हैं, तलवार को नियाम से निकाला है, जंग करना शुरू की है। तारीख कहती है, मकातिल के कलमात हैं, जंग करते जा रहे हैं। कूफे की दीवारों से फौजें टकरा रही थीं, अलमान अलफीज़ के सदाएँ बुलंद हो रही थीं। फातह खैबर का लाल इस तरह जिहाद कर रहा था कि लगी नहीं रहा था कि ये तीन रोज़ का भूखा है, तीन रोज़ का प्यासा है, या इतने ज़ख्म सीने पर अपनी औलादियों के खा चुका है। तो घबरा के दुश्मन की फ़ौज वास्ता देने लगी हुसैन को कि हुसैन तुम तलवार रोक दो, तुम्हें अली अकबर का वास्ता, हुसैन तुम तलवार रोक दो, तुम्हें उन्होंने मोहम्मद का वास्ता, हुसैन तुम तलवार रोक दो, तुम्हें बराबर के भाई अबुल फाजिल अब्बास का वास्ता। तो रवायत ये भी कहती हैं कि जब मक्तल में दुश्मनों की ज़बान से मैदान जंग में इमाम हुसैन अपने बच्चों के नाम सुनते थे तो आंखों में आंसू आ जाते थे, और गैज में आकर हमला करते थे, तुमने मेरे अब्बास को मार दिया अब वास्ता दे रहे हो, तुमने अली अकबर को मार दिया अब वास्ता दे रहे हो, तुमने कासिम का लाशा पामाल कर दिया अब वास्ता दे रहे हो, आज हुसैन किसी को ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। बस अजीज़ा ने ग्रामी यही वो मरला था कि एक आवाज़ आई, या तो हम नफ्सुल मुतमईन नतुर जिला रब के राजी, या तो मर या फत खुली फी इबादी वत खुली जन्नती। बस इस आवाज़ का आना था कि हुसैन मजलूम ने तलवार को रोक लिया, ज़ुल्फ़िकार को नियाम में रखा और पुश्त फरस के ऊपर सर झुकाकर अपने माबूद से राजो नियाज की बातें करने लगे। इधर भागी फौजें जमा होने लगी, धीरे धीरे दायरा तंग होने लगा, और हुसैन सबसे बेनियाज अपने माबूद से रुजू किए में इतने में मकातिल कहते हैं कि आपने उस सख्त दोपहर में सख्त गर्मी में अपने सर पर साया महसूस किया, आपने अपने चेहरे अकदस को आसमान की तरफ बुलंद किया और एक आवाज़ दी, कौन है जो इस वक्त आया है? तो रवायात यही कहती हैं कि एक आवाज़ आई, फरजंद रसूल मैं जाफर जिन हूँ जो आपकी मदद के लिए आया हूँ, फरजंद रसूल मुझे नहीं खबर थी कि करबला में आप दुश्मनों में घिर चुके हैं, आपके बच्चों को मारा जा चुका है, ये फरजंद रसूल मैं जिन्हों की फ़ौज लेके आया हूँ, ये फरजंद रसूल मैं इसलिए भी आया हूँ कि आज जिन्हों में जो हमारी सरदारी है, जो हुकूमत है, वो आपके बाबा अली मुर्तज़ा का सदका है, अगर आपके बाबा ना होते तो मेरे बाबा को हुकूमत ना मिलती, सुल्तानी ना मिलती। तो रवायत कहती है कि जैसे ही ज़ाफ़र जिन ने ये कलमात कहे, हुसैन की आंखों में आंसू आ गए और कहा कि ज़ाफ़र तुम चले जाओ, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने मेरे बाबा के एहसान को याद रखा, लेकिन उम्मत हमारे घराने के एहसानात को फरामोश कर गई है, ज़ाफ़र चले जाओ, चले जाओ ज़ाफ़र। और ज़ाहिर है कि अब हुसैन के लिए अक्सर उलमाए कराम ज़ाकरीन खुतबा यही पढ़ते हैं कि हुसैन जिए तो कैसे जिए, इसलिए कि सब गोद के पाले मारे जा चुके हैं। लो ज़ाफ़र ने हुक्म इमाम को सुना, वापस चले गए। रवायत कहती है हुसैन ने फिर सर झुका लिया, अब एक बार फिर सर पर साया नज़र आया, अब जो चेहरे को बुलंद किया का कौन है जो अब आया है? तो अब बस अजीज़ा ने ग्रामी मैंने मजलिस को तमाम किया, इसको सोचिएगा जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि माँ खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने तुम्हें इबादत के लिए खल्क किया है, और उसकी नज़ीर एक हबीब के ज़रिए मेराज के ज़रिए बता दी कि कहाँ तक तुम्हारी हद है, और एक करबला में हुसैन मज़लूम ने उस हद के सिलसिले में कि बग़ैर किसी सहारे के अगर वहाँ तक पहुँचना चाहते हो तो उसकी नज़ीर नवासा बन के नज़र आ रहा है। रवायत कहती है कि जैसे ही आपने चेहरे को बुलंद करके सवाल किया कौन है जो अब आया है, तो जवाब आया कि फरजंद रसूल मैं फरिश्तों का सरदार जिब्राईल काहे के लिए आया हूँ, का फरजंद रसूल कल आपका जद इब्राहिम आग में जा रहे थे तो मैं उस वक्त भी पहुंचा था, और मैंने आपके जद से सवाल किया था कोई मदद की ज़रूरत हो तो मैं हाजिर हूं, अब आपकी खिदमत में आया हूं, मैं देख रहा हूं कि आप दुश्मनों के नरगे आदा में घिरे में हैं, चारों तरफ दुश्मनी दुश्मन नज़र आ रहे हैं। बस अजीज़ा ने ग्रामी लम्हे फिक्रिया है कि जैसे ही जिब्राईल ने कहा कि मैं हाजिर हूँ आपकी खिदमत में, और अगर आप हुक्म दीजिए कि दुश्मनों को वासिले जहन्नम कर दूँ, तो एक बार लहजा बदल गया, बड़े गैज़ में आके कहा जिब्राईल जल्दी हटो वरना जल जाओगे। कभी इस जुमले का मफहूम आप गौर करिएगा कि आखिर मफहूम क्या है कि जिब्राईल हटो जल जाओगे। एक तरफ दो शख्सियतें नज़र आ रही हैं, एक तरफ फरिश्तों का सरदार है, एक तरफ जिनों का सरदार का बेटा, जिनों का सरदार का सरदार आया का फरजंद रसूल मैं मदद करने आया हूँ, ना डांटा न गैज़ में आए न तंबीह की, बल्कि फ़कत एक जुमला कहा तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने मेरे बाबा के एहसान को याद रखा, चले जाओ अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है।
वापस चले गए हुक्म इमाम से। लेकिन जब जिब्राईल जो फरिश्तों का सरदार था उसने कहा फरजंदे रसूल मैं हाजिर हूँ, तो लहजा बदल गया, कहा हटो वरना तुम जल जाओगे। तो अगर इसके डेप्थ में जाइए, गहराई में जाइए, तो शायद ये बात समझ में आए कि हुसैन जानते हैं कि जाफ़र को नहीं मालूम कि मेरा राज्य बंदगी क्या है, जाफ़र को नहीं मालूम कि औज बंदगी क्या है, लेकिन ये मेरे नाना के साथ शबे मेराज जा चुका है। एक मंजिल ऐसी आती है जब बंदा अपने माबूद के एकदम करीब हो रहा होता है, अगर इस बीच कोई तीसरी मखलूक बीच में आएगी तो अंजाम कार जलना होगा। जाफ़र को खबर नहीं थी, लाख में कहता उसकी समझ में ना आता, लेकिन ये जानता है कि एक हद मुकर्रर के बाद अगर एक कदम भी आगे बढ़ाऊँगा तो पर जल जाएंगे, मैंने एक जुमला कह दिया हटो वरना जल जाओगे। यानी हुसैन ने जुमला कह के बता दिया कि बंदा अब अपने मेराज की उस आखिरी मंजिल पर है कि जहाँ पर फरिश्तों का सरदार भी बीच में आएगा तो वो मारा जाएगा, जल जाएगा। लो जिब्राईल फौरन समझ गए, जिब्राईल मैदान करबला से हट गए। अब इधर बंदा अपने मेराज की मंजिलों में पहुंच जाता आजादारों, उधर दुनिया वालों के दरमियान आलमियता के चारों तरफ दुश्मन जमा हैं, कोई तीर मार रहा है, कोई तलवार मार रहा है, कोई नैजा मार रहा है। अरे जिन जालिमों के बाद तीलों तलवारों नैजे नहीं थे, वो अपनी झोलियों में पत्थर लेके आए थे, नवास रसूल पे मार रहे थे। एक दुखियारी बहन तड़प के सवाल कर रही थी, ऐ अर्ज़े करबला मेरा बच्चा है बेगुनाह। उधर माँ की आवाज़ आई, उधर बहन ने कहना शुरू कर दिया कि चिल्लाई उठ के खाक से, नाना मदद को आओ, भाई मेरा देख ले या अली बचाओ, हम माँ खुदा के वास्ते तशरीफ़ जल्लाओ, या मुश्तबा हुसैन को आगोश में उठाओ, है कोई नहीं जो संभाले हुसैन को, ऐ जुलजना तू ही बचा ले हुसैन को। बस अजादारों एक माँ तड़पती रही, एक बहन बयान करती रही, एक जालिम का खंजर चलता रहा, एक आवाज़ आती रही अला कुतल हुसैन बिकरबला अला लानतुल्लाह अला कौम अज़्ज़ालिमीन सयालमुल्लज़ीना ज़लमू अय्यामुन क़लीलीन। परवरदिगारा इस मुख्तसर से अमल को कबूल फरमा, जब तक ये जिए बिला आले मोहम्मद पर बाकी रहते हुए, और अल्लाह करे जब जिस्म से आखिरी सांस निकल रही हो तो लब पे या हुसैन हो ये या अली। इल्तमा से एक मरतबा सूरह हम्द, तीन मरतबा सूरह इखलास की तलावत फरमा कर सैयद मुस्तफ़ा हुसैन साहब इब्न मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब की रूह को ऐसा।